एक जहाज थी ना, उसका छतवे उड़ गया था। इतना दूर का छतवे उदिया गया। धाम से पायलट को सुनाई दिया, उसको समझे में नहीं आ रहा क्या हो रहा है, क्योंकि पायलट का केबिन अंदर होता है। पूरे जहाज के 2% एरिया में पायलट बैठता है, बाकी दरवाजा बंद होता है, वो भी दरवाजा बुलेट प्रूफ होता है। उसको समझे में नहीं आ रहा, पायलट को बात करने में दिक्कत हो रहा। वो घर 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 आवाज सुनाई देने लगा उसको, क्योंकि डिस्टर्बेंस हो गया, यहाँ पे बात ही नहीं कर पा रहा था। वो पूछ रहा है पीछे वाली है होस्टेस क्या हुआ है, तो बोल रही है कि छत उड़ गया। क्यों जी? छत उड़ गया। तो वार्निंग देने लगा डीप्रेशराइजेशन की, प्रेशराइजेशन कम हो गया, प्रेशर बढ़ा रहा है तो लीकेज ऑफ प्रेशराइजेशन। तो पायलट को समझ में लीकेज ऑफ प्रेशराइजेशन, तब वो खोला, पीछे से देख रहा और इस सोच रहा आसमान दिख रहा है रे यार।